वेलकम टू आवर न्यू चैनल। आज मैं बनाने वाली हूँ कोफ्ता। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन हिट करके सब्सक्राइब करें और लाइक करें। हाफ केजी कीमा मैंने लिया है। फिर मैं इसमें एक एक करके सारे इंग्रेडिएंट डालूँगी। 1 टीस्पून चिल्ली पाउडर, हाफ टी स्पून टर्मेरिक पाउडर, 1 टीस्पून कोरिएंडर पाउडर, 1 टीस्पून सॉल्ट। आप इसे अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं। 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, हाफ टी स्पून गरम मसाला, कटी हुई धनिया पत्ता और हरी मिर्च, कटी हुई प्याज, थोड़ा सा ऑयल, 1 टीस्पून ऑयल आप डाल सकते हैं। फिर मैं इसमें नींबू का रस निचोड़ लूँगी। नींबू का रस डालने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है। फिर मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो मैं इसका बॉल बनाऊँगी। बॉल का साइज़ आप अपने पसंद के हिसाब से बना सकते हैं। चाहे तो मैं मीडियम साइज़ का बॉल बनाऊँगी। थोड़ा सा हाथों में लेके इसे अच्छे से गोल गोल घुमा के मैं इसका बॉल बना लूँगी। हमारा बॉल बन चुका है। अब मैं एक कढ़ाई को गैस पे चढ़ाऊँगी और इस कढ़ाई में मैं सारे कोफ्ते को स्लोली एक एक करके डाल लूँगी। इसमें कोई ऑयल नहीं ऐड करना है। सारे कोफ्ते को डालकर मैं इसे लीड से ढक दूँगी और मीडियम फ्लेम पे इसे 10 मिनट के लिए छोड़ दूँगी। 10 मिनट का ओपन करके देखेंगे तो इसमें पानी छूटा हुआ रहेगा। फिर मैं इसे ढक के छोड़ दूँगी पानी सूखने के लिए। देखिए अब हमारा पानी थोड़ा सूख चुका है और किनारे किनारे थोड़ा ऑयल भी निकल रहा है। इसका मतलब हमारा ऑलमोस्ट कोफ्ता पक गया है। बस थोड़ी सी और मैं सुखा लूँगी। आप इसे लीड ओपन करके भी बना सकते हैं, सुखा सकते हैं। आप इसे ढकने की कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए अब हमारा और भी ज़्यादा ऑयल ये हो गया और हमारा कोफ्ता बिल्कुल भी सूख चुका है और हमारा कोफ्ता रेडी है। अब आप इसे सर्व कर सकते हैं, खा सकते हैं। बहुत अच्छी फ्लेवर आ रही है। अब आप इसे सर्व कर सकते हैं। हमारा रेसिपी कैसा लगा आप लोग को कमेंट करके ज़रूर बताना।